ये चेक करें, इधर गाड़ी खड़ी की हुई थी, ये सारा वो जो मतलब ऑयल इसका सा साफ होने के बाद यहाँ पे गिर चुका है। वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम वाजिद, आप देख रहे हैं गबरू 2.0। तो आज किसी गाड़ी का रिव्यू नहीं है, एक प्रोडक्ट का रिव्यू कर रहा हूँ मैं। ये बहुत ज़्यादा मतलब यूज़फुल प्रोडक्ट है। मैं अपने चैनल पे आगे भी इस तरह की जो कार के लिए यूज़फुल प्रोडक्ट हैं उनके रिव्यू लेके आता रहा हूँ। तो आज जो उनका रिव्यू कर रहा हूँ मैं, ये एक WD-40 इस ब्रांड का फास्ट एक्टिंग डिक्रीज़र है। तो इसके जो पर्पज़ हैं फॉर यूज़, मतलब किस काम आता है, वो मैं आपको बताता हूँ। इस बेसिकली ये होता है कि जैसे आपकी गाड़ी के अंदर से कहीं से जो सा इंजन की कोई सील लीक है, या किसी जनरेटर है, या किसी जगह पे काफ़ी ज़्यादा ग्रीस या ऑयल की वजह से वहाँ से वो काला काला जमा हो रही है, या वहाँ पे ज़रा वो स्लज सा बन जाता है। तो बेसिकली ये होता है, ये फास्ट एक्टिंग डिक्रीज़र है। तो ये स्पेशली डिज़ाइन फॉर कार्स है, और मतलब मशीनरी या बाइक्स की चेन्स या इस तरह की जगह उसको मतलब एक तो ये रस्ट वहाँ से ख़त्म करता है, सेकेंडली वहाँ से वो ऑयल जो सा है उसकी जो लेयर शेयर है उसको मतलब रिमूव करता है, वहाँ से डर्ट को रिमूव करता है, और जो सा ना फ्यूचर जंग शंग से उसको बचाता है। तो अभी मैं दिखाता हूँ, मेरे पास गाड़ी है इस टाइम CL9 अकॉर्ड। तो इसका जो जनरेटर है ना, वहाँ से काफ़ी ज़्यादा सीपेज हो रही है ऑयल की। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ उसकी क्या कंडीशन है, और अभी इसको साफ़ करके दिखाएंगे कि इसके साथ ये वाकई मतलब इफेक्टिव भी है कि सिर्फ इसके ऊपर सिर्फ डिस्क्रिप्शन इन्होंने इस तरह। जैसे कि मेरे सामने आप ये देख रहे हैं, मैंने इसकी इंजन पे ओपन कर लिया। अभी थोड़ा सा ब्लर आपको नज़र नहीं आ रहा। तो जो लोग मतलब इस तरह की गाड़ियाँ, कोड या इस तरह की मर्सिडीज़ या इस तरह की कोई भी गाड़ी रखते हैं, इतनी खूबसूरत गाड़ी है माशाल्लाह से। इसकी इंजन पे अभी दिखाता हूँ आपको कि कितनी साफ़ इसका जो सा ना इंजन पे है, और सिर्फ आगे कहाँ से मार खाता है ये देखें। तो यहाँ से आगे मतलब ये आप इसको सर्फ से धो लें, पेट्रोल से धो लें, इसने जो सा उस तरह से साफ़ नहीं होना। तो इस तरह की चीज़ों के लिए जो सी है, या मतलब ये बेल्ट्स के पास आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह की जो मतलब ऑयल की लीकेज कह रहा है। उसके बाद ये आप ये चेक करें, ये सारा जो लीकेज हुई है, ये इस तरह की चीज़ों के लिए ये कितनी ज़्यादा आपके सामने ये सारा ऑयल हाथ पे लग गया। तो अभी आपके सामने इसके ऊपर टेस्ट करके दिखाता हूँ मैं। तो अभी हम आपके सामने ट्राई करेंगे। जो इसकी मतलब बॉटल है, ये लार्ज साइज़ की मैंने ऑनलाइन ऑर्डर की थी। तो इसमें यह है कि एक इसमें स्प्रे नोज़ल आती है, उसके बाद कोई अंदर करके जगह है, अगर उस पर आप स्प्रे करना चाहते हैं तो उसको आप स्ट्रेट करें तो इस तरह की आपको टिक करके आवाज़ आएगी, तो आप इस तरह स्प्रे कर सकते हैं। अभी मैं आपको स्प्रे करके दिखाता हूँ उस जगह को। अच्छा जी, आपके सामने मैं स्प्रे कर रहा हूँ। तो ये आप ये चेक करें, आपने बहुत ज़्यादा मतलब एहतियात से मारना है, ये काफ़ी ज़्यादा मतलब तेज़ होता है। और इसके बिल्कुल मतलब एक फ्रेगरेंस भी आती है इसकी ना, केमिकल्स की। अभी आपके सामने है कि वो सिर्फ स्प्रे मारने से बिफोर एंड आफ्टर आपके सामने वो सारा ऑयल शॉयल इसका गायब हो गया। अब ये जो जनरेटर है बेसिकली इसका थोड़ा सा कलर भी इस तरह का है, लेकिन इसके ऊपर से भी वो सारा ऑयल जो है वो काफ़ी हद तक गायब हो चुका है। बाकी अभी दोबारा आपको करके दिखाते हैं आपको। ये आप देखें बिफोर एंड आफ्टर। तो बाद ये देखें यहाँ पे भी ये थोड़ा सा ऑयल है ये। उसके बाद ये आपके सामने बिल्कुल ऊपर से उतर गया ऑयल उसके। ये आप चेक करें, यहाँ पे है ये बैरिंग जो उसका लगा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये तो आपके हाथ शायद भी गंदे नहीं होंगे, कोई ब्रश, आपको किसी चीज़ इस तरह के टूल की ज़रूरत नहीं है जी। ये देखें, ये बिफोर एंड आफ्टर रिजल्ट्स, ये काफ़ी हद तक खुद ही इसके ऊपर कोई कपड़ा या कोई चीज़ मारने की भी ज़रूरत नहीं है। आपके सामने यहाँ पे ऑयल था, वीडियो में आपको जैसे पहले दिखाया है, ये आपके सामने बिल्कुल फ्रेश हो गया और ड्राई हो गया। सबसे बड़ी चीज़ है ये बॉटल है, ठीक है। ये स्पेशलिस्ट फास्ट एक्टिंग डिक्रीज़र है। ये इस तरह की मतलब आप पार्ट्स, चेन या गरारियाँ जो इस तरह की चीज़ें हैं उसके ऊपर स्प्रोकेट सेट जैसे होता है, इस तरह की चीज़ों के ऊपर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बड़ा यूज़फुल प्रोडक्ट है, 100% रिकमेंडेड है। तो आप इसको ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं, WD-40 से ऑर्डर कर लें, या कहीं से भी आपको मतलब इजीली अवेलेबल हो, वहाँ से आप ऑर्डर कर सकते हैं। चेक करें, इधर गाड़ी खड़ी की हुई थी, ये सारा वो जो मतलब ऑयल इसका सा साफ़ होने के बाद यहाँ पर गिर चुका है। आई होप सो आपको आज की वीडियो मेरी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए।